हेलो फ्रेंड्स, आज के छोटे से वीडियो में आप जानेंगे एक ऐसे जीके जीएस सवाल के बारे में जिसके बारे में आपको पहले से नहीं पता होगा, और पता है तो उसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो ये रहा आज का सवाल आपके स्क्रीन पर। कौन सा पक्षी घोंसला नहीं बनाता है? ऑप्शन ए कौवा, ऑप्शन बी कोयल, ऑप्शन सी मोर या फिर ऑप्शन डी तोता। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कोयल वह पक्षी है जो कि घोंसला नहीं बनाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर एंड चैनल को लाइक जरूर करें और पास वाली घंटी को जरूर दबा लें।